देखिए गाइस, आज आपको हम दिखाएंगे एलईडी जो ऑन हो रही है लेकिन पिक्चर नहीं आ रही है। एक बार पिक्चर दे के बंद हो जाती है हल्की सी। ये देखिए सैमसंग आया, बिलिंग मारी, लाइट ने बंद हो गई है। अब हम आप इसको ठीक करना दिखाएंगे। क्या इसमें फ़ाल्ट है अभी बताएंगे आपको। इसमें जो है लाइट सब समझेंगे कि इसमें पट्टियों का फ़ाल्ट है, लेकिन इसका जो एक कंडेंसर है 450 UF 16 वोल्ट, वो इसका फूला हुआ है। ये देखिएगा, आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये जूम करके ये देखिएगा, ये जो कंडेंसर है इसका फूल रहा है। बस इसमें गाइस यही फ़ाल्ट है और कोई फ़ाल्ट नहीं है। जो ये कंडेंसर है ये वाला, बस यही बदलना है। अब हम इसे बदलने के लिए पहले कार्ड खोल लेंगे। कार्ड खोलने के बाद हम इसका कंडेंसर बदलेंगे। ज़्यादातर ये फ़ाल्ट अगर एक आध कंडेंसर फूला हुआ हो तो ये होता, वरना इसके बाद अगर लाइट नहीं जलती हैं पीछे तो इसमें पट्टी लगी होती हैं 2 या 3, वो ख़राब हो जाती हैं। अब देखिएगा, मैं ये कार्ड खोल के दिखा रहा हूँ आपको, और आप अभी मैं आपका कर रहा हूँ ये। इसका पहले हम कंडेंसर बदलेंगे। ये कंडेंसर बदलते ही ये फिर हम आपको चेक करके दिखाएंगे क्या होता है। अब मैं कंडेंसर बदल रहा हूँ इसका। 450 वोल्ट 16 UF कंडेंसर है ये। अब हम ये देखिएगा, ये अब इसी के लिए हम नया लगाएंगे कंडेंसर। ये मैं आपको नया कंडेंसर दिखाता हूँ, ये है नया। मैं नया कंडेंसर लगा के दिखा रहा हूँ आपको, फिर ये बिल्कुल ओके चल जाएगी। अगर इसके बाद नहीं चलेगा तो समझो हमारी जो पट्टी लगी होती है बल्ब की वो ख़राब निकलेंगी। लेकिन पहले हम सबसे पहले जो फूला हुआ कंडेंसर है वही बदलेंगे सदा। ये देखिएगा, मैंने कंडेंसर लगा दिया है। अब ये आ गया है कंडेंसर बाहर, इसके पिन अब मैंने लगा दिए। इन्हें काट देता हूँ पिनों को काटने के बाद ये नहीं, मैंने पिन काट दिए हैं। अब इसमें लग जाएगा। अब मैं आपको चेक करा दूँगा। अगर पट्टी ख़राब नहीं होगी तो अब पट्टी जल जाएगी। अगर अब भी यही फ़ाल्ट आता है तो समझो पट्टी ख़राब है। अभी देखता हूँ मैं, अभी आपको दिखाऊंगा। एक कार्ड का पेच कस लूँगा पहले मैं। कभी कार्ड का पेच कसने ज़रूरी है, वरना कार्ड गिर जाएगा। और अभी मैं कार्ड लगा दूँगा। ये रहा, एक पेच मैं कस रहा हूँ कार्ड का। मैं कस दिया है कार्ड का पेच। अभी आपको मैं ऑन करके दिखा रहा हूँ। अभी मैं देखिएगा, ये मैं ऑन करके दिखाता हूँ आपको। लाल बल्ब जल रहा है, ऑन होते ही बिलिंग ये बंद हो जाएगा। ये देखिएगा बंद हो गया। अब ये ऑन होने वाली है, ये देखिएगा, आपका सैमसंग लिखा हुआ आ गया है। ये हमारी एलईडी ठीक हो चुकी है। बस यही फ़ाल्ट है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, वीडियो पसंद आए तो। और आसानी से अपने घर ही ठीक कर सकते हैं। इतना आसान फ़ाल्ट है जो मैं आपको बता चुका हूँ। अब मैं इसकी बैक लगा दूँगा। अब मैं इसका बैक पट्टी लगाकर फिर दोबारा आपको टेस्ट करा दूँगा। अब इसके पेच लगा देंगे। अब मैं इसके पेच लगा दूँगा। ये देखिएगा, मैं इसके पेच लगा रहा हूँ। ये पेच लगने के बाद अब हमारा ये फ़ाल्ट निकल चुका है। सबसे आसान और सबसे अच्छा फ़ाल्ट आप ही घर पर ही कर सकते हैं इसे तो, जो कि सबसे आसान है। अब मैं दोबारा आपको दिखा रहा हूँ। एक बार बंद करने के बाद ये बिलिंग बंद होगी। अब ये देखिएगा चल गया। बस सबसे आसान और सबसे अच्छा फ़ाल्ट है, जो कि घर पर ही कर सकते हैं आप इसे।